एक शाम रिया अपने घर के बेसमेंट में कपड़े धोने गई। जैसे ही उसने कपड़े वॉशिंग मशीन में डाले, पीछे का दरवाजा अचानक खुला। अगले ही पल किसी ने उसके पीछे हाथ बढ़ाया। तभी वॉशिंग मशीन जोर जोर से हिलने लगी। रिया घबरा गई और तुरंत मशीन को पकड़कर दबाने लगी। पीछे कोई मौजूद था, बट उसे दिखाई नहीं दे रहा था। मशीन की वाइब्रेशन से उसके पूरे शरीर में अजीब सा एहसास दौड़ गया, कुछ ऐसा जो उसने पहले कभी महसूस नहीं किया था। असल में ये सब किसी आदमी की चाल थी, जिसे वो समझ तो रही थी पर देख नहीं पा रही थी। और जब वो उस एहसास में खोई हुई थी, अचानक मशीन से धुआं निकलने लगा।